और अब कुछ बात बारिशों से मुतालिक। तो 5 से 10 मार्च तक बारिशों के 2 निज़ाम मुल्क में दाखिल होने की पेशगोई कर दी गई है। निजी वेदर स्टेशन ने पेशगोई की है कि 5 से 6 मार्च तक बारिश का पहला निज़ाम पाकिस्तान में दाखिल होगा, जो बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों को लपेट में ले सकता है। इस निज़ाम के तहत गवादर, जेवानी, बसनी और माड़ा मकरान के इलाकों में तेज़ बारिश होगी, जबकि कराची और मुल्हिका इलाकों में 9 से 12 मार्च के दरमियान बारिश का वाज़ेह इम्कान मौजूद है।